क्या आप बार बार सर्दी, खांसी या गले में खराश से परेशान रहते हैं तो अपनाइए सिटोप्लाज़ी चूर्ण, एक प्राचीन आयुर्वेदिक नुस्खा। इसके फायदे जानिए। एक, ये सर्दी, खांसी और जुकाम में तुरंत राहत देता है। दो, गले की खराश और कफ को दूर करता है। तीन, फेफड़ों को मजबूत बनाता है और सांस लेने में सहूलियत देता है। चार, या इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है जिससे बार बार बीमार नहीं पड़ते। पांच, पाचन शक्ति को सुधारता है और भूख बढ़ाता है। सेवन विधि: आधा चम्मच चूर्ण शहद या गुनगुने पानी के साथ दिन में 2 बार लें। हर खांसी जुकाम का आयुर्वेदिक हल, सिटोप्लाज़ी चूर्ण।